ट्यूनी ने बेला के शब्दों पर विचार किया। उसे उसकी बुद्धिमत्ता की गहराई का एहसास हुआ। उसने कभी उस शांत सुंदरता के बारे में नहीं सोचा था जो उसे घास के मैदान में घेरे हुए थी। आप सही कह रही हैं, बेला। मैं नए अनुभवों का पीछा करने पर इतना केंद्रित हो गया हूँ कि मैंने अपने सामने आने वाले चमत्कारों को नजरअंदाज कर दिया है। मुझे वर्तमान की सराहना करने की याद दिलाने के लिए धन्यवाद। बेला गर्मजोशी से मुस्कुराई। आपका स्वागत है, प्रिय ट्यूनी। याद रखें, जीवन एक नाजुक संतुलन है। नए क्षितिज की खोज करना और परिचित में संतुष्टि ढूंढना दोनों में मूल्य है। अपनी साहसिक भावना को अपनाएं, लेकिन अपने चारों ओर मौजूद सुंदरता और शांति की सराहना करने के लिए भी समय निकालें। उस दिन से ट्यूनी और बेला असंभावित दोस्त बन गए। ट्यूनी ने नई जगहों की